हाय गाइस, देखिए ये बंदा ड्राइवर को पकड़ने के लिए गजी ट्रिक आजमाता है। पहले एक डंडी लेता है, उसमें थर्मोकोल की सहायता से दो रबड़ लगाकर और लकड़ी गाड़ कर इधर बोतल की टाट को रख देता है और दाना डाल कर चला जाता है। जैसे ही ड्राइवर दाना खाने के लिए आते हैं और दाना खाते खाते वो बोतल का ढक्कन हटा देते हैं और जिसके पश्चात वह ढक्कन पे अंदर चला जाता है और जैसे ही ढक्कन से हटते हैं और वह ढक्कन बंद हो जाता है। ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड कमेंट और शेयर ज़रूर करें। अगर इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।